मानोगे नहीं, और ये मैंने बनाया है 80 रुपीज़ में। तो ऐसे क्या हुआ, मुझे एक दिन ये दिखा ऑनलाइन ना, ये जो कंट्रोलर है और उसके ऊपर फ़ोन लगेगा, पर भाई ये 800 रुपये कुछ का है, और मेरे को लगा भाई इतनी वैल्यू नहीं है इस चीज़ की। इसलिए ही मैंने इसको 3D प्रिंट कर लिया, और इसके पार्ट्स आप देख सकते हैं कितने शानदार निकल के आए हैं। फिर क्या, बस इसको मैंने असेंबल कर लिया और मेरी क्रेविंग ख़त्म। आवाज़ सुनना, क्या बढ़िया फिटिंग हुई है। अब बस अपना फ़ोन लेके मैं इसके अंदर यहाँ डाल दूँगा, और असेंबल होके ये कुछ ऐसे लगने वाला है यहाँ पीछे। बहुत अच्छी ग्रिप पकड़ ली इसने, एंड सामने से कुछ ऐसा लग रहा है ये, एंड बहुत अच्छी फीलिंग आती है इसमें गेम खेलते हुए।